अनबॉक्सिंग करेंगे HP ProBook 450 G9। ये 12th जनरेशन प्रोसेसर के साथ है और इसकी ख़ास बात ये है 12th जनरेशन में जो मॉडल आया है प्रोसेसर का वो 10th कोर और 12 थ्रेड के साथ है। इसकी हमने अनबॉक्सिंग करनी है और इसकी डिटेल स्पेसिफिकेशन के बारे में देखना है कि इसके ऑन बोर्ड क्या क्या चीज़ें आएंगी और इसकी पोर्ट्स कितनी है, इसके अलावा इसके बोर्ड में क्या क्या चीज़ों की ऑप्शंस हैं, कितनी चीज़ें हम अपग्रेड कर सकते हैं और इसका थोड़ा सा कंपैरिजन करेंगे G8 के साथ जो 450 G8 इससे पहले 11th जनरेशन प्रोसेसर था। ये इसकी बॉक्स है, डिफरेंट वेरिएंट में इसका बॉक्स आता है। बड़ा बॉक्स भी आता है, छोटा बॉक्स भी आता है, विद बैग और विदाउट बैग का फ़र्क होता है और स्पेसिफिकेशन इसकी रीजन वाइज डिफरेंट होती है। हम इसको ओपन करते हैं, डिफरेंट स्पेक्स में आता है, लेकिन कम से कम इसकी स्पेसिफिकेशन जो होती है वो 8GB रैम और 512GB SSD विदाउट ग्राफिक कार्ड और इसके अलावा विद ग्राफिक कार्ड भी है और इसमें ग्राफिक कार्ड जो है वो 570 MX 570 जो कि लेटेस्ट मीडिया ग्राफिक कार्ड है MX सीरीज़ में, बहुत अच्छी सीरीज़ है। ये इसका इस तरह की पैकिंग में कर लेते हैं। इसके बाद भी इसकी सील है। इसमें हम पोर्ट्स देख लेते हैं। सबसे पहले इसमें ऑडियो जैक जो 3.5 वाला नॉर्मल, इसके अलावा HDMI, USB A है, ये USB 3.2 है, दूसरी भी 3.2, फिर टाइप C है। इसका चार्जिंग जैक जो 2 पिन वाला चार्जिंग जैक तो इससे पहले वाले सिस्टम्स में भी यही आ रहा था और डिज़ाइन इसका पहले वाली प्रोबुक से तकरीबन एक जैसा ही है, इतनी चेंजेस नहीं आई। सेकेंड हैंड पे देखें, इसके एक और USB पोर्ट है, भी 3.2 है और इथरनेट केबल पोर्ट RJ45 की पोर्ट है और ये गीगाबिट है, 1000 मेगाबाइट पर सेकेंड। इसको हम ओपन करके देख लेते हैं। मेटालिक बॉडी में है, HP वूल्फ सिक्योरिटी के साथ है, फिंगरप्रिंट रीडर, बैकलाइट कीबोर्ड और ये इसका फुल साइज का स्पीकर है। इसका HD कैमरा आता है इसमें विद शेल्टर। इसको देखें, जो की पैड है, सॉरी माउस पैड, वो थोड़ा सा दरमियान में किया गया है इन दोनों को अलग से, ठीक है। ये इसकी सिक्योरिटी और कुछ विदाउट उसके आते हैं कीबोर्ड, बैकलाइट कीबोर्ड के ही वेरिएंट है इसमें और कीबोर्ड वाला भी वेरिएंट है। ये ऑप्शनल होता है, ये हर जगह पे रीजन वाइज डिपेंड कर रहा होता है। अब हमने इसका स्ट्रक्चर देख लिया कि ऊपर से इसकी पहले की तरह है तकरीबन स्ट्रक्चर और पोर्ट्स वगैरह। अब हमने इसको इंटरनल स्ट्रक्चर इसका देखना है, इंटरनली इसमें क्या इन्होंने चेंजेस लाई हैं। अब तक जो फील हो रहा है वो इतनी ज़्यादा कोई मेजर चेंजेस नहीं है प्रोबुक 450 G8 और G9 में, लेकिन ये है कि इसमें एक जो अलग से चीज़ है वो ग्राफिक कार्ड है 570 MX 570 जो कि पहले से बहुत अच्छा है। अच्छा, अब हमने इस मशीन को, इसका बैक कवर खोल के इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखना है कि इसमें हम रैम और SSD को कितना अपग्रेड कर सकते हैं, क्या स्लॉट्स आई हैं, हार्ड ड्राइव की स्लॉट्स इसमें है या नहीं है, ये सारी चीज़ें हमने इसको चेक करना है। इसके पीछे 5 स्क्रू हैं, इनको हमने खोलना है और बहुत इजीली देखें, इसका पीछे वाला कवर जो है बहुत इजीली, ये देखिए कवर खुल गया है।
अब ये हमारे पास इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है। ये बैटरी देखें इसकी 3 सेल बैटरी है, लिथियम बैटरी। इसके अलावा ये फ़ैन और सिंक कूलिंग सिस्टम, इसके ग्राफिक कार्ड और रैम चेक कर लेते हैं कि रैम इसमें दो स्लॉट्स दी गई हैं रैम की, और इसमें अभी ये इसमें जो रैम आई है 3200 मेगाहर्ट्ज़ की DDR4 रैम है, और DDR5 तक ये सपोर्ट करता है। और इस प्रोसेसर की स्पेसिफिकेशन से लग रहा था कि DDR5 तक की ये प्रोसेसर सपोर्ट करता है। SSD की ऑप्शन देखें तो इसमें एक SSD लगी हुई है, और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कहीं दूसरी SSD की ऑप्शन मौजूद है। ये मेरे ख्याल से सेकंड SSD इसमें हम लगा सकते हैं। अभी इसको टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि प्रोबुक की जो G8 सीरीज़ थी उसमें सेकंड SSD का ऑप्शन नहीं था। इसमें ये सेकंड SSD छोटी फॉर्म फैक्टर वाली SSD लग सकती है, जो SSD का ऑप्शन है। इसमें हम 2 SSDs लगा सकते हैं। ये इसका वाईफाई कार्ड है। ये इसकी पहले से जो एक SSD है वो ये इसमें एक SSD लगी हुई है। ये देखें, हम यहाँ पे इसमें स्मॉल फॉर्म फैक्टर में SSD हम इसमें लगा सकते हैं। मतलब ये है कि इसमें 2 SSD का ऑप्शन दिया गया है इस दफ़ा, कि हम एक वक्त में 2 SSDs इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें पहले से विंडोज़ हुई हुई होती है, इसमें हम फॉर डेटा इसको हम यूज़ कर सकते हैं। तो यही ऑप्शन है जो कि हमारी प्रोबुक G9 में मौजूद है। ठीक है, एक एडिशनल चीज़ है वो एक और SSD का ऑप्शन है। थैंक यू।